الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا محترم سامعین و ناظرین کرام, آج کا موضوع درس سورہ النساء ہے. سورہ النساء مدنی ہے, 24 رکوع ہیں, 176 آیات پر مشتمل ہے. پہلی 24 آیات چوتھے پارے کے آخر پر مشتمل ہیں اور آیت نمبر 25 سے لے کر 147 تک پانچویں پارے پر مشتمل ہیں اور 148 سے لے کر 176 تک چھٹے پارے پر مشتمل ہیں. النساء کا معنی ہے عورتیں, خواتین. قرآن کریم میں مختلف مقامات پر عورتوں کے خاص مسائل کا ذکر ہے, تو اس میں بھی خواتین کے مسائل کا ذکر ہے, اس بنا پر اس کا نام النساء رکھا گیا. اور یہ قرآن کریم کی وہ عظیم و شان سورت ہے جس میں معاشرتی, خاندانی, سماجی احکام و مسائل کا تذکرہ ہے. تو آئیے چیدہ چنیدہ مقامات کا مطالعہ اس نیت اور ارادے سے کریں کہ ساتھ ساتھ ہم اپنے اخلاق و کردار کا بھی جائزہ لیں کہ ہم ان احکامات الہیہ کے تناظر میں کہاں کھڑے ہیں. اگر ہم ان احکامات پر عمل پیرا ہیں تو فبیہا مقام تشکر و امتنان ہے, اگر اس کے الٹ کر رہے ہیں تو مقام اصلاح و فکر ہے. اللہ رب العزت ہمیں اپنے احکامات پر خلوص و وفا کے ساتھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. پہلی آیت, یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, یہ آیت کریمہ انسانی وحدت کے اسلامی تصور پر قائم ہے. اور یہ آیت ہمیں بتلاتی ہے کہ انسان کا اصل حضرت آدم علیہ السلام اور اما حوا ہیں علیہ السلام, اور ساری ذریت بشریت ان کا مصدر یہی دو افراد ہیں. آدم علیہ السلام کو اللہ نے اپنے دست مبارک سے پیدا فرمایا اور اما حوا کو آپ کی پسلی سے پیدا کیا. احادیث میں اس کا تفصیلی ذکر موجود ہے. اس آیت کے روشنی میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ پوری نو انسانیت حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام کے توسط سے مارز وجود میں آئی ہے, اور وہی ابو البشر اور ام البشر ہیں. البتہ اللہ کے ہاں جو مقام و مرتبہ ہے اسی انسان کا ہے جس کے دل میں اللہ کی محبت ہے, اللہ کا خوف ہے. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یہ برادریاں, یہ قبائل اور یہ بلاد و امصار, یہ قومیں, یہ نسلیں, یہ تعارف کے لیے ہیں, تفاخر کے لیے نہیں ہیں. اور اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت کے ایک اہم حق کی طرف توجہ دلائی گئی, وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ, کہ اللہ سے ڈرتے رہو. اور ساتھ ہی فرمایا والارحام. الارحام کا عطف ہے اللہ پر, یعنی اللہ کے بھی حقوق ادا کرو اور جو تمہارے قریبی رشتہ دار ہیں ان کے حقوق بھی ادا کرتے رہو, ان کے حقوق کی ادائیگی میں اللہ سے ڈرتے رہو. تو جہاں جس معاشرے میں اللہ کے حقوق ادا ہوں اور حقوق العباد ادا ہوں تو اس معاشرے میں امن ہوتا ہے, سلامتی ہوتی ہے,
इत्मीनान सुकून होता है, और जहाँ ये चीज़ें नहीं होंगी बदअमनी होगी, फसाद होगा, खलफशार और इंतशार होगा। ये सूरह अन्निसा अक्सर इसका बेशतर हिस्सा हुकूकुल इबाद की अदायगी के हवाले से है। तो इब्तदाई आयात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यतीमों के हकूक का तज़करा फरमाया है कि उनके अमवाल की हिफाजत कीजिए और उनका जायज़ मुनासिब अंदाज में उसकी तजारत कीजिए, उसकी निगरानी कीजिए। यतीम किसी भी माशरे का एक ऐसा अंसर है कि जो सारी इंसानियत की तवज्जो का मुस्तहिक है। इस्लाम में यतीम की तरफ तवज्जो देने की बड़ी अहमियत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, अना व काफिरुल यतीम हाकदा फिल जन्ना, कि मैं और यतीम की कफालत करने वाला, यतीम की सरपरस्ती करने वाला जन्नत में इस तरह हम इकट्ठे होंगे। तो ये बहुत बड़ा एजाज़ है, इकराम है उस शख्स के लिए जो खलूस के साथ, प्यार और मोहब्बत के साथ और एहसास ज़िम्मेदारी के साथ यतीम पर दस्ते शफ़क़त रखता है और उसके माल, उसकी तालीम और उसकी तरबियत पर फोकस करता है। तो यतीम पर दस्ते शफ़क़त रखना जहाँ बहुत बड़ा बाइस अजर व सवाब अमल है, तो जो यतीम के माल को नाहक खाता है, उस पर जुल्म व ज़्यादती करता है सरीहन या हीलों से, बहानों से, तो वो अपने पेट में आतश जहन्नम को भर रहा है। इन्नल लदीन याकुलून अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा वसयसलून सईरा। तो ये बहुत सख्त वईद है। तो यतीम के माल की हिफाजत, कफालत और उसकी तिजारत, ये अहले ईमान से, यतीम के रिश्तेदारों से मतलूब है। और यतीम से ज़्यादती करना, जुल्म करना, ये गुनाह कबीरा है। इस इन्हीं आयात में तादुद अजवाज का ज़िक्र है, और इसका ख़ुलासा ये है कि जो शख्स ताकत रखता है अदल इंसाफ की, तो वो एक से जायद चार बीवियां अपने अक़द में रख सकता है। बयक वक्त चार ख़वातीन को निकाह में रखने की इजाज़त है, बशर्ते कि वो उनके दरमियान अदल व इंसाफ के तकाज़ों को पूरा कर सकता हो। और इसके से जायद हराम है। ताइफ के एक सरदार का वाक़या अहादीस और सीरत में मौजूद है, गहलान नामी, कि वो जब मुसलमान हुआ तो उसके हाँ 9 बीवियाँ थीं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे 4 पर इक्तफा करने का हुक्म दिया, बाकियों को कहा कि आप उनको फारग करें। तो इसके साथ ही विरासत का, वसीयत का ज़िक्र है। विरासत के मुस्तकिल अहकाम इन आयात करीमा में मौजूद हैं और इसकी तौज़ीह वजाहत अहादीस में मौजूद है। तो विरासत के हवाले से ये बात हमारे जहनों में रहे, बिलखसूस वो ख़वातीन जो इस हवाले से मोतरिज होती हैं कि मर्दों को हमारे मुकाबले में डबल क्यों दिया जाता है। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से नाजिल करदा शरीयत है। वो अल्लाह जो हर इंसान की ज़रूरियात को बखूबी समझता है और जानता है, और अल्लाह को पता है कि किस तबका इंसानियत की क्या ज़िम्मेदारी है। देखा जाए तो ख़ातून शरीयत इस्लाम में हर लिहाज से उसे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम और उसे बहुत से फ़वाइद से हमकिनार किया गया है। अगर ख़ातून बेटी है, बहन है, वालिदा है, बीवी है, हर सूरत में उसे मिलता है, उस पर किसी किस्म की ज़िम्मेदारी नहीं है कमाने की ना खिलाने की। तो औरत की ज़िम्मेदारी है अंदरून खाना, और शोहर उसकी ज़िम्मेदारी है ज़्यादातर बैरून खाना। तो मर्द की इन्फाक के हवाले से देखा जाए तो ज़िम्मेदारी ज़्यादा है बनिस्बत औरत के। और इसी वजह से जो औरत और मर्द का एक अहम मसला है बाहमी, व क़वामियत का है। अर्रिजालु क़वामून अला निसाई बिमा फ़ज़्ज़लल्लाहु बाज़हुम अला बाज़ व बिमा अन्फ़क़ू मिन अम्वालिहिम। तो ये पांचवें पारे की आयात है। तो मैं इसको इसलिए यहाँ ज़िक्र कर रहा हूँ
ताकि इसकी भी वजाहत हो जाए। मर्द को औरत पर जो फजीलत है वो दो चीज़ों से है, एक है वहबी और एक है कस्बी। वहबी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी जिस्मानी साख्त में जो सलाहियतें रखी हैं, मर्दानगी है, रजूलत है, और उसकी बॉडी और उसकी जो कद्दोकामत है उस वजह से, और दूसरी बात कि वो कमा कर लाता है, अहलो याल पे खर्च करता है और बीवी उसकी ज़ेर कफालत होती है, ये है कस्बी। तो इन दोनों वजूहात की वजह से अल्लाह ने औरत को, मर्द को औरत पर फौकियत और कदर फजीलत दी है। तो इस मसले को बाज़ ख़वातीन गलत अंदाज में पेश करती हैं कि हमें डिग्रेड किया जाता है, हमारा हक मारा जाता है। ऐसी बात नहीं है, बल्कि बात समझने की ये है कि जो भी शरीयत ने मर्द और ख़ातून के अहकामात मुकर्रर किए हैं उसी में आफियत है, उसी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा है और उसी में इताअत और बंदगी है। ये मत ख्याल कीजिए कि वो अल्लाह जो अहकामुल हाकिमीन है, जो तमाम हर किस्म के अदल और इंसाफ का इंसाफ करने वाला है, अल्लाह से जुल्म ज़्यादती का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता, उसकी तरफ से जो नाजिल करदा शरीयत है उस पर किसी किस्म का इतराज़ नहीं होना चाहिए। ये अहकामात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बयान हुए हैं, तो उन अहकामात की रोशनी में हमारी ये नीयत होनी चाहिए कि हम इन अहकामात को दिलो जान से तस्लीम करना है और उन पर अमल करना है। अहकाम विरास, मिरास और वसीयत के हवाले से ये बात अर्ज़ करता चला जाऊं कि हमारे मुआशरे में बहुत से लोग इन अहकामात को इग्नोर कर रहे हैं, अपनी मर्ज़ी से विरासत की तकसीम करते हैं, अपनी मर्ज़ी से किसी को दे रहे हैं, किसी को महरूम करते हैं। और कितने वो लोग हैं जो दुनिया का पैसा हड़प करके अपने वरासा को देकर जाते हैं, ये गलत बात है। तो विरासत की तकसीम से पहले ये ज़रूरी है कि मैयत के ज़िम्मे जो कर्ज़ है वो अदा किया जाए, उसके कंधे हल्के हों, उसके बाद माले तरका की तकसीम होगी। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहकाम मिरास के आखिर में फरमाया कि जो अल्लाह उसके रसूल की इताअत करेगा वो कामयाब है, जन्नत में जाएगा। और ये मसाइल अल्लाह की हदूद हैं, और जो अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी करेगा, अल्लाह की हदों को तोड़ेगा, तो वो जहन्नम में जाएगा। तो और फरमाया फरीज़तम मिन अल्लाह, ये अहकाम मिरास अल्लाह की तरफ से मुकर्रर करता है, ये किसी मौलवी साहब या किसी इंसानी कानून से नहीं दिए गए, बल्कि उस अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा हैं जो खालिक़े कायनात है, जो इंसानों का मालिक, खालिक और रब है। सूरह अन्निसा पाँचवें पारे के आगाज़ में निकाह के मसाइल का जिक्र है, और इससे पहले चौथे पारे की आखिरी आयत में उन मुहर्रमात का जिक्र है, यानी उन ख़वातीन का जिनके साथ निकाह हराम है। और आयत नंबर 26 और 31 में मुसलमानों को एक दूसरे का माल नजायज़ ज़राए से खाने और एक दूसरे का खून बहाने की ममानत की गई है। जो लोग मुआशरे में ज़ुल्म उद्वान की तुखम रेजी करेंगे वो सब जहन्नम में झोंक दिए जाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादी मिनकुम वला तक्तुलू अनफुसकुम। आपस के अमवाल को गलत तरीक़ों से खाना, बातिल से खाना, ये नाजायज़ है, हराम है। मसलन रिश्वत के ज़रिए, धोखा फरेब के ज़रिए और झूठ बददियानती के ज़रिए, करप्शन के ज़रिए, जो भी नाजायज़ ज़रिया होगा वो इसमें आएगा। और यहीं इसी मकाम पे अल्लाह ने फरमाया कि अगर तुम गुनाहे कबीरा से बचते रहो, यानी मसलन शिरक है, वालदैन की नाफरमानी है, झूठ है, ख़यानत है, बदअनवानी है, तो फिर अल्लाह ताला तुम्हारे सगीरा गुनाहों को माफ़ कर देंगे। लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा इक्तसबू वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा इक्तसबना। तो ये भी एक कायदा और कुलिया है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मर्दों की जिम्मेदारियाँ लगाई हैं उनकी ख़ास माहियत और साख्त के तनाजुर में
वो जो करते हैं अपनी अहलियत सलाहियत की बिना पर उनको उस पर अजर व सवाब मिलेगा दुनिया में भी आखरत में भी। और जो औरतों की ख़वातीन की ज़िम्मेदारियाँ हैं वो अल्लाह ने उनकी अहलियत सलाहियत के मुताबिक की हैं, उनको उसके मुताबिक सवाब और अजर मिलेगा। और ये बात भी जहन में रहे कि औरत की तकरीम के हवाले से ये इस्लाम का एक रोशन पहलू है कि इस्लाम ने औरत को बुनियादी हकूक अता किए हैं और ऐसे हकूक अता किए हैं कि शायद ही दुनिया के किसी कानून और मजहब में हों। उन हकूक में से एक ये है कि खातून अपने माल में हक़ तसर्रुफ़ रखती है और वो उसकी खुद मुख्तार है। मसलन महर के ज़रिए उसके पास माल आता है, विरासत के ज़रिए आता है, या वो खुद कमाती है बिजनेस के ज़रिए जॉब के ज़रिए, तो वो उसकी खुद मालिका है। आयत नंबर 36 लेके 43 तक 43 तक माशरती अहकाम व हदायात का जो सिलसिला शुरू चला आ रहा था वो इन आयात पर ख़त्म होता है। तो इस मकाम के आगाज़ में आयत नंबर 36 जो है वो थोड़ा उस पर फोकस करना चाहूँगा। वअबुदु अल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ वबिल वालिदैन इहसाना। ये आयत करीमा हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद के हवाले से बड़ी जामे आयत है, बल्कि इस आयत के जो 9-10 जुमले हैं उनमें से 2 का ताल्लुक हुकूकुल्लाह से है और बाकी 8-9 का ताल्लुक हुकूकुल इबाद से है। इससे भी इस बात का अंदाज़ा होता है कि हमारे दीन इस्लाम में हुकूकुल इबाद की बड़ी अहमियत है। ये एक वहमा है, गलत फहमी है जो ये बावर करवाया जाता है कि मिंबर व मेहराब से ख़वातीन के बिलखसूस और अवामुन नास के बिलउमूम हुकूक का ज़िक्र नहीं होता। तो ये तसव्वुर दुरुस्त नहीं है। किताब सुन्नत में मुस्तकिल अबवाब हैं जो हुकूकुल इबाद की वजाहत कर रहे हैं। तो ये आयत करीमा इसी तनाजर में आप समझें। फरमाया कि अल्लाह की इबादत करो और अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराओ, ये अल्लाह का हक है, यानी तौहीद जो शिरक की आमेज़श से पाक हो। और फरमाया वबिल वालिदैन इहसाना, अच्छा सलूक करो किनके साथ, वालिदैन के साथ, रिश्तेदारों के साथ, यतीमों के साथ, मस्कीनों के साथ, रिश्तेदार पड़ोसी के साथ और अजनबी पड़ोसी के साथ, अपने पहलू के साथी के साथ, मुसाफर के साथ जिनके तुम मालिक बने हो, यानी जो तुम्हारे मातहत हैं, मुलाजिम हैं, नौकर हैं। तो इन तबकात इंसानियत के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया गया है और ये हुक्म तमाम मुसलमानों के लिए ज़रूरी है इसे इख्तियार करना। आयत नंबर 48 और 116 में एक आयत को 2 बार दोहराया गया है, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर गुनाह को मुआफ़ फरमा देंगे मगर उस गुनाह को मुआफ़ नहीं फरमाएंगे जो शिरक है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को यह बर्दाश्त नहीं है कि अल्लाह ताला के साथ कोई उसकी इबादत में, उसके अस्मा व सिफ़ात में, उसकी उलूहियत तौहीद और रुबूबियत में किसी किस्म के शिरक का इर्तिकाब करे। शिरक बहुत बड़ा गुनाह कबीरा है, अल्लाह हम सबको इससे महफूज रखे। इन्हीं आयात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान और अहले कुफर के अंजाम का एक मुवाजना किया है। वो ये है कि जो अहले ईमान हैं, अहले तौहीद हैं, उनका अंजाम खैर होगा, उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फजल व एहसान से जन्नत अता फरमाएंगे अगरचे वो दुनिया की नेमतों से महरूम रहे हों। इसके बरक्स अहले कुफर, अहले शिरक, अगरचे वो दुनिया में हर किस्म के मकाम व मरतबा पर फाइज रहे हों, दुनियावी लिहाज से वो स्ट्रॉन्ग हों, लेकिन उनका अंजाम बद होगा। जहन्नम उनका, उनके हक में अल्लाह ने लिखी हुई है। इन आयात का ये खुलासा है। आयत नंबर 58 से 75 तक अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ अहकामात अता किए हैं जिनमें अमानत से मुतल्लक हैं, हुक्मरानी से मुतल्लक हैं, अल्लाह उसके रसूल की इताअत के हवाले से हैं, मुनाफिकीन की रिशा दवानियों के हवाले से हैं। इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलीहा,
अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें उनके अहल यानी हकदारों में वापस करो। वाइदा हकम तुम बैनन्नास यान तहकमु बिलअदल, जब फैसला करने लगो तो अदल के साथ फैसला करो। तो अमानतों को सही तौर पर अदा करना और उनकी हिफाजत करना और अदल व इंसाफ पूरा करना, ये अल्लाह का हुक्म है और इसी पर मुआशरे की इस्लाह होती है। जिस मुआशरे में अमानत की बजाय बददियानती होगी, ख़यानत होगी, करप्शन होगी और अदल व इंसाफ की बजाय जुल्म व ज़्यादती होगी, उस मुआशरे में अनारकी होगी, खलफशार होगा, वहाँ कभी भी अमन व सुकून नहीं हो सकता। और एक आयत में अल्लाह 59 या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا۔ یہ بڑی جامع آیت ہے، یہ حکمرانوں سے لے کر رعیت تک سارے اس آیت کے مخاطب ہیں۔ کیا ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اصل ہے، حق ہے اور بغیر کسی شرط کے ہے، مستقل ہے۔ اور فرمایا وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ، تم میں سے جو ولی الامر ہے، صاحب اقتدار ہے، صاحب اختیار ہے۔ اہل علم نے اس جملے میں جو تفسیر پیش کی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اولی الامر سے مراد پہلے اہل اقتدار ہیں اور دوسرے علماء ہیں، جو علماء عوام کی رہنمائی کرنے والے ہیں۔ تو ان دونوں کی اطاعت مشروط ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ۔ اگر یہ دونوں کوئی ایسا حکم دیتے ہیں، کوئی ایسا فتویٰ جاری کرتے ہیں جس میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی آتی ہو، تو ان کی اطاعت نہیں ہوگی۔ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، معروف میں، اچھائی میں، خیر میں، ان دونوں طبقوں کی اطاعت ضروری ہے۔ اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مختلف جگہوں پہ یہ لکھا ہے کہ معاشرے کے دو طبقے، حکمران اور علماء، ٹھیک ہو جائیں تو معاشرہ ٹھیک رہے گا، اگر یہ دونوں طبقے فساد کا، بگاڑ کا شکار ہو جائیں تو معاشرے میں فساد ہوگا، بد امنی ہوگی، انارکی ہوگی۔ مَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِنْهَا، یہ بڑی جامع آیت ہے اور ہمارے جو معاملات ہیں اس کی اصلاح کے لیے بڑی ضروری ہے کہ جو شخص اچھی سفارش کرے گا اس کے لیے اس میں سے حصہ ہے، اور جو بری سفارش کرے گا اس کا وبال اس پر ہوگا۔ سفارش کرنا مشروع ہے، جائز ہے، بشرطے کہ وہ جائز اور حلال ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشفعوا تؤجروا، کہ سفارش کیا کرو تمہیں اجر ملے گا۔ اگر کسی کا حق مارا جا رہا ہے اور آپ کے کہنے سے اور آپ کی توجہ سے اس کا حق مل جاتا ہے تو یہ شفائے حسنہ ہے۔ اور شفائے سیئہ کیا ہے؟ بری سفارش، کہ آپ کی سفارش سے، آپ کے توسط سے کسی اہل کو نااہل کیا جا رہا ہے اور کسی نااہل کو اہل بنایا جا رہا ہے، یہ بددیانتی ہے، یہ کرپشن ہے۔ یاد رکھیں سفارش کا کلچر اسی وقت شریعت کے ہاں منظور ہے جب اس کی بنیاد حق ہو اور حقدار کو حق دلانا مقصود ہو۔ اگر کسی نااہل کو اور کسی غیر مستحق کو ناجائز حق دلوایا جائے گا تو یہ بری سفارش ہوگی اور اس کا بہت بڑا گناہ ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ دنیا میں بھی اس کے اثرات ہیں کہ جہاں سفارش کے ذریعے لوگوں کو روزگار دیا جاتا ہے، ملازمتیں دی جاتی ہیں اور ان کے جو حقوق نہیں بنتے ان کو دلوائے جاتے ہیں، تو وہاں پھر رد عمل ہوتا ہے، ری ایکشن ہوتا ہے، تو وہاں پھر لوگوں کے حقوق جب تلف ہوتے ہیں تو معاشرہ فتنہ و فساد کا شکار ہو جاتا ہے۔ آیت نمبر 76 سے لے کر 100 تک جہاد، ہجرت کے مسائل کا ذکر ہے اور ریاست کی ذمہ داریوں کا ذکر ہے۔ جہاد کبھی فرض کفایہ ہوتا ہے، فرض عین ہوتا ہے، البتہ یہ قانون یاد رہے کہ جہاد ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اور ہجرت کے حوالے سے یہ مختصر بات ذہن میں رہے کہ جس جگہ
किसी मुसलमान को अपने दीन और अखलाक को महफूज करना मुश्किल हो रहा हो, वो आज़ादी के साथ अपने दीन और अखलाक पर अमल ना कर सकता हो, तो उस इलाके और बस्ती से चले जाना ये शरी हुक्म है। कत्ल का तज़किरा है, ख़्वाब वो कत्ल अमद हो, कत्ल ख़ता हो, इसकी बड़ी सख्त सज़ा है। जो जानबूझ कर किसी को कत्ल करता है उसकी सज़ा जहन्नम है, दुनिया में तो क़िसास है। दियत की सूरत में भी तस्फिया हो सकता है, मुआफ़ी की सूरत में भी हो सकता है। बारकैफ जो कत्ल है उसकी सज़ा कत्ल है। वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाबी, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, क़िसास को ज़िंदगी से ताबीर किया है। और आयत नंबर 131 से लेकर से आखिर तक जो दो तीन अहकाम हैं उनमें से एक है अदल इंसाफ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाह वलव अला अन्फुसिकुम। अदल इज्तिमाई, सोशल जस्टिस किसी भी माशरे के लिए बुनियादी ज़रूरत है। इसमें अफराद भी मुखातब हैं और अहल इक्तदार भी, अदालती लोग, अदालत से वाबस्ता हजरात भी, के इंसाफ के साथ गवाही दो और इंसाफ करने वालों का साथ दो। अदल हक बात कहो, ख़्वा वो तुम्हारे ऊपर आती हो, यानी वो तुम्हारे मफाद में ना हो। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, उनका ये कौल है। इसी तरह दिगर आइमा से भी ये कलाम मनकूल है कि जो आदिल हुक्मरान है उसकी हुक्मरानी को दवाम और बका होती है, अगरचे वो मुसलमान ना हो। और वो हुक्मरान, वो मुल्क, ख़्वा वो इस्लामी मुल्क कहलाता हो, मुसलमानों का मुल्क कहलाता हो, लेकिन वहाँ जुल्म व ज़्यादती हो रही हो, तो वो ज़वाल पज़ीर होता है। तो जुल्म व ज़्यादती किसी भी इंसान से करना हराम है, जुर्म है, गुनाह है। तो लोगों की सेंस और उनकी बसीरत का इम्तिहान होता है कि वह हक के साथ खड़े होते हैं या बातिल के साथ। हमेशा इंसान ये कोशिश करे कि वो ज़ालिम की इस्लाह करे और मजलूम का साथ दे। अगर उल्ट काम हुआ तो माशरे के मामलात उल्ट हो जाएंगे। आखिरी आयात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुनाफिकीन के अंजाम बद का जिक्र किया है, इन्नल मुनाफिकीन फ़ी दर्किल असफली मिनन नार। इस सूरह करीमा का मुताला करते हुए बार बार ये दुआ मेरी ज़ुबान पे आ रही थी। आप इस दुआ को कसरत से पढ़ें, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल कुफ्री व शिर्की व निफाक़ी व शिकाक। अल्लाह, मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ कुफर से, शिरक से, मुनाफ़क़त से और बाहमी इख्तिलाफ़ से, खलफशार से, लड़ाई झगड़े से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह ताला हमें इन कुरानी अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला हमें उन आमाल से, उन अखलाक से बचाए जो ईमान और अमले सालेह के मुनाफी हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब का खात्मा बिल ईमान फरमाए। अल्लाह ताला हमें हक और हक वालों का साथ देने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमें मज़लूम की फरियाद रसी करने की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।